मूवीज में आखिर साउंड इफेक्ट्स कैसे बनाए जाते हैं, ये जानकर आपका रिएक्शन कुछ ऐसा होने वाला है। क्या बात है? नंबर 1, मैंने ये कभी नहीं सोचा था कि मूवीज में जो हॉर्स के दौड़ने की आवाज होती है वो असल में उसकी असली आवाज होती ही नहीं, वो तो बस कोकोनट को कुछ इस तरीके से पटकने की आवाज होती है। नंबर 2, आपने माइनक्राफ्ट तो जरूर खेला होगा और इस गेम में ऐसे चलने की आवाज तो जरूर सुने होंगे, लेकिन क्या आपको पता है कि ये चलने की आवाज असल में ऐसे बनाई जाती है।